अरे ये जीना भी कोई जीना है लल्लू? हाँ? कोयल की आवाज इफेक्ट में से लेती है। बकरे की आवाज हाथी की आवाज अब आपके समुद्र के बीच में आपके हरदोई के जाने वाले एक्टर्स अजीत साहब आपके रामलीला का मंचन देखने आते हैं। अजीत का प्यार भरा जय माता दी जय सिया राम। अरे हमने सुना है यहाँ पर बहुत ही सुंदर रामलीला चल रही है, उसे देखने के लिए हम